अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? मैं मलिक अरसलान तुसां पे यूट्यूब चैनल गोदा डेली विलाग ते अल्लाह के फजल ते करम नाल अज दा विलाग स्टार्ट करने पे हैं। अज संडे दी वार आई, आखिरी छुट्टी है। सुबह कणों डेली स्कूल वजने ते हुण वेंदे पे अपने चौक कस्बा मड़ल ते उतों एक दो सौदे सामान गिनना ते ओ घिन के वल आने ते ई मिरासी को नाल चाहिए वेने ए खड़ा ही रस्ते दे विच आदे मेरे को चढ़ाई जो तई को चढ़ाई वेने नाल ते रस्ते दे विच एक दो ताको शेर सुने सी ते रस्ते उत्थे कस्बा मड़ल पहुंच गए। उत्थे दा ताको माहौल लिखे ने वल वापसी आने आज संडे दे जितनी भी एक्टिविटीज़ होन ओ तुहाडे नाल शेयर करे सूं ते जेरे भाई दोस्त नवे आए उन्हां चैनल को सब्सक्राइब कर गिने ते वीडियो को लाइक कर गिने ते वला शुरू करें आज दी मज़ेदार वीडियो। पतले तन दे सजदे तेनू फुल्ला वाला चोला 100 साला विक जमिया ते जी सोना ढोला मेरा रांझना मेरा रांझना मेरा रांझना मुखड़े ते तेनू कला तिल सजदे तके ना तेनू मेरा दिल रजदे तके ना तेनू मेरा दिल रजदे कच्चे वास दी मुरली मेरी मुरली दे नल घुंघरू कच्चे वास दी मुरली मेरी मुरली दे नल घुंघरू कई पासे हुण वंज ना सकदी कीते गाला जादू मेरा रांझना ओ मेरा रांझना ओ मेरा रांझना गोरी चिट्टी वीड़ी मेरी वीड़ी दे विच वंगा प्यार बनावन वाले तू मैं तेनिया खैरा मंगा मेरा रांझना मेरा रांझना मेरा रांझना। कैमरामैन कैमरा को घुमाओ और यहाँ पर जो चीकड़ है वो दिखाओ। कैमरा को घुमाओ और चीकड़ दिखाओ। चीकड़ इनको लूट लें फिर आगे चलेंगे, ठीक है? अच्छा अपने को जीन्स दे पैंट ए जेरी जीन्स दी पैंट तो लिखा है ए दो ऐसा बोले चार वैसे क्या ना चालू है ब्लू कलर है ए ब्लैक है। फाइनली व्यूअर्स शॉपिंग करके ते वापसी हुन घर वेंदे पे हैं ते घर जोल के दे दे पे कहने हैं भाई क्या क्या शॉपिंग की। ओडे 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 ओ कोहाना चाहिए पेन चेक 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 रात अच्छी में मुंड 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 पटो मुंड हर तो मुंड पटो मुंड फाइनली व्यूअर्स घर पहुंचे हैं ते घर आके रिपोर्ट मिली अब्बू अम्मी गए वदन मुल्तान ते घर दा आज सारा काम मैं करने ते सब तो पहले तो अपनी मोटरसाइकिल को धोने, ठीक है, सर्विस पंप ते ला दी है ते कल हुण वंडे स्कूल ते मैं आधा ही को जरा चमका खड़ो वाली सवारी बंदे दी साफ होवे डिठे वे। अपना जरा स्टैंड है ना वो चाह के उस्ताद मस्जिद वाला उन्होंने चैनल है तो वीडियो बनाने वाले अक्सर तो वो स्टैंड वो चाह के ते हुण पता लगे भाई शायद कदर जेले वो ना होवे स्टैंड तो बगैर यार वीडियो बनाना ही मुश्किल थी वेंदे। आइडिया ओ वो तो बल्फी था नहीं बली जिमें मोट पतलू आदे आइडिया वो तो बल्फी बाल वेंदे ये जरा लक्कड़ वाला स्टैंड बनाया से ये कदन काम आसी। चलो ओरिजिनल स्टैंड क्या नहीं तो लक्कड़ वाला स्टैंड मैं बनाया तो आपको आज दिखे ना। चलो गुजारा तो चलते अदन भुख बंदा गाजर ही खांदे जिले भुखा होवे काल आंदी पई है सबर मियाँ सबर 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 मुबशिर मियाँ सबर करो। ए है जनाब स्टैंड नवा ए उवें दा ए पखा ही प्या दे पे ए जा इत्थे अब्बू जी होरां ने ना 12 वोल्ट वाली मोटर ला के ते ए सोलर वाला पखा बनाया दे पे ते उन्होंने वो वाल पखा खराब थी गए मैं वाले जरा क्लिप होंगे ना मोबाइल वाला वो ला के इन उत्ते स्टैंड बना के कमेंट च लाजमी दसा है भाई ये स्टैंड तो आपको किवें लगे ये तुम आप ही बना सकते हो घर दे विच। हम पाकिस्तानियों के जुगाड़ ऐसे होते हैं
कदी कदी मुखड़ा भी खाया कर, मिलिया ता ढोले नू मैं आख सां, मिलिया ता ढोले नू मैं आख सां। साडे अशरीका कुल बांधाए, साडे उते गुस्से गुसरांदा, सानू भी ते हंस के बुलाया कर, मिलिया ता ढोले नू मैं आख सां। सा मुकदे पए हिन हुण मिल तू आके ओ, सा मुकदे पे हिन 2 साल थी गए हिन। और एक भी बार पुछदा पिया आई बे वेले मुंडे को मिलन कढण वेंदे पे उंदा मैं कमेंट ऐड कर देसां ओ केड़ा बंदा है, ठीक है। ते भाई जान वेले मुंडे को मिलन फिलहाल इरादा कैंसल करी कीती खने, क्योंकि ओ वेला मुंडा गया वा दे सवाद कश्मीर और 2-3 ॾींहं बाद आसी, ते उहे अज वेंदे पे असे अवैस लशारी भी लोग सुनाओ सवे उको मिलन दे ओ वाल उंदा राब्ता कीते ओ वाल उंदा किडे कोल खानी कोई खत्म है उडे गया वदाई तो वाल कैंसल कीते। बस वाल साडे नसीब पे चाजी मोटरसाइकिल धोना लिखा पिया आई वाल धोई रखने ओ ना ना हो ना गाड़ी रेडी ते फाइनली भी वर्द साल दे बाद मैं डिसाइड किते मैं वेंदा पिया हुण धावण साल बाद ते ए अज ईद तक है नहीं मैं किदू धावण वेंदा पिया। चलो सवेरे स्कूल वणने धा किने ए साबुन फेस वॉश ते ए कपड़े लेट्स गो मैं धा गिना ते बाकी काम बाद विच। साढ़े एक व्यूअर हैं सिराज खान उन्हों का कमेंट आया खड़ा उसी नालो मेरी हैप्पी बर्थडे की एक वीडियो बना देना। हैप्पी बर्थडे टू यू सिराज खान, अल्लाह पाक आपको खुश रखे, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, आप हंसते मुस्कुराते रहें और अल्लाह पाक आपको लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए, मेरी दिल से दुआ है। और तमाम मेरे व्यूअर्स की तरफ से और मेरी तरफ से आपको हैप्पी बर्थडे टू यू। फाइनली व्यूअर्स 5 बज गई है तो काम कार ही सारे ढांडे ढोर वाले काम कार सारे ख़त्म करके तो हुण आके बैठा किताबा चाह के कल 1-2 टेस्ट हैं और टेस्ट तैयार करे ने सूरज गरूब थी वाला है तो मैं कि क्यों ना इतें ही बह के धोपी लग गई थी टेस्ट तैयार कर गिने तो इतें ही बह के मैं वीडियो को एडिट करके अपलोड करे ना, क्योंकि असा जेरे काम करूँ वो साढ़े व्यूअर इंतजार ना करें वीडियो के पिछू तो ठीक है व्यूअर्स आज की वीडियो इतें ही एंड करें। उम्मीद है आपको साड़ी वीडियो अच्छी लगी सी, अगर साड़ी वीडियो अच्छी लगी है तो सारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो जो ते अच्छे सवाल किते करो ताकि मैं Q&A वीडियो बना के तुम्हारे जवाब दे सका। उम्मीद है तो साड़ी वीडियो अच्छी लगी हो सी, तो अगर साड़ी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर गिना है तो वीडियो को भी लाइक कर गिना है तो मिल सके नई वीडियो नाल। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। जियो मेरे व्यूअर्स, जीते रहो, वसदे रहो, शादो आबाद रहो, अल्लाह करे तुहाडे 4 शादियां थी।